दोस्तों, इन लोगों को पेड़ के अंदर इतनी खतरनाक चीज नजर आती है जिसे देख ये लोग बहुत डर जाते हैं। इन लोगों को पेड़ के अंदर से डरावनी आवाज आती है जिसे सुनकर इन लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। फिर इनमें से एक बंदा पेड़ का कुछ हिस्सा काटने लगता है। पेड़ के उस हिस्से को खोलकर एक बंदा उसमें हाथ डालता है तो उसे कुछ होने का एहसास होता है। पर ऐसा क्या है इस पेड़ के अंदर, ये जानने से पहले आप भी अपने परिवार से सच्चा प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, नहीं तो मैं समझ जाऊंगा कि आप अपने परिवार से प्यार नहीं करते। इसलिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना और इसे कसम मत समझना। फाइनली बहुत मुश्किल के बाद उस चीज को पेड़ के अंदर से बाहर निकाला जाता है तो खतरनाक अजगर देखने को